आपको आलू आपको सिखाते हैं एक यूनिक तरीके से एग नूडल्स। तो देखो गाइस ये इस तरह बनाता है एग नूडल्स। पहले हमने कर दी 3 बंदे और 3 बंदे बोलोगे 3 अंडे बॉयल। तो बॉईल करा है सही में, एक ही फ्राई करा है। सॉरी, तो ये इसकी पार देने को चक्कर नहीं। कोई नहीं, हम कट कर देंगे यहाँ से। आप बना रहे हैं थोड़ा नई स्टाइल से बताओ बताओ क्या क्या खास है इसमें। एग नूडल। एग नूडल। भाई इस नूडल पहले आप मेरे को भुजी को सॉरी ऐसे करके निकाल देना आपने। हाँ हाँ, बनाया कब था आपने? तो अब डालेंगे थोड़ा सा तेल। ओहो, दोबारा तेल लगा रहे हो? तो इसमें डाल लेने ज़्यादा तेल मत लगाया करो, 1.5 चम्मच तेल। चिकनाहट बढ़ जाती है। तो उसके बाद हमने ये कटिंग कर रखी है यहाँ पर ओह माय गॉड, सब्जियाँ। कटिंग तो ये भी डाल देंगे। जैसे हम बंदों का काटते हैं। यहाँ पे ऐसी कटिंग जारी है। आराम से, कोई जोश नहीं है। हल्का से ज़्यादा ज़्यादा बॉइल नहीं करना, ओ ज़्यादा फ्राई नहीं करना, हल्का बस इसको टोस्ट ही करना है। उसके बाद हमने डाल दिए नूडल जो बॉइल किए थे। ओह माय गॉड, बॉईल किए हुए नूडल फेंको इसे। ये ले। इसको तो डाल देंगे इसमें हल्का सा नमक। भाई नमक ढूंढ रहा है, मिल गया नमक। डाल दिया थोड़ा सा ब्लैक पेपर। हाँ, काला पेपर। तो हल्का सा एरामोट पाउडर। हल्का सा कौन सा पाउडर? एरामोट पाउडर अच्छा, हिंदी में क्या बोलते हैं इसको? वो कुछ सब्जियों का ही बनता है वो। ओह माय गॉड, काला सॉस, ब्लैक सॉस, चाइनीज ब्लैक सॉस। कुछ ज़्यादा गाढ़ा है यार ये। आगे डाल देंगे हल्का सा विनेगर। वो ओह माय गॉड, विनेगर का स्प्रिंकल। हल्का सा चिली, ग्रीन चिली। ग्रीन चिली। हल्का सा रेड चिली। उसके बाद हल्का सा हल्का सा ही डालना भाई इसमें। वाह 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 वाह, बस टमाटर। वरना नाराज हो जाएगा बाबू जी। ये हमारे हो गए हैं। नूडल्स तैयार। और इसको लगाएंगे हम एक प्लेट में। अच्छा पहले जी। आपकी बाइटिंग कर लेते हैं इसकी। एक बार चेक नहीं करोगे कैसा बना है? चेक हमें भरोसा अपने नूडल पे। देखना। पे ठीक है, एग ऊपर से डालोगे? एग ऊपर से। वाह जी वाह। शेफ हमारे चेक कर सकते हो थोड़ा सा। शेफ चेक करो जगह नहीं मतलब भाई जी यार, मैं चेक करूँगा तो। ऐसे करो नहीं तो। हाँ लो। अब हम डालेंगे इसमें भुजी ऊपर से। बने तो सही है, टोमेटो का ज़्यादा टेस्ट आ रहा है यार। बहन जी गुस्सा ना हो जाए। चलो कोई नहीं, गुस्सा हो जाता हो जाने दे, बाकी सब टेस्ट बढ़िया है। मैं यहाँ आया पड़ा हूँ जरा दुबई लंग। 3 अंडों को बोला था? वाह जी वाह। हाँ इस देखो हमारे हो गया एग नूडल्स रेडी। चलो फिर। बाय बाय, नेक्स्ट मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय।